हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका लुतिका ब्लॉग्स फैक्ट्स इजी की बोलती कहानियों में। मैं लुतिका आज आपको सुनाती हूँ एक प्यार भरी कहानी सिंदूर के रंग, जिसकी लेखिका है मुंबई की अन्नू रॉय जी। तो चलिए सुनते हैं ये कहानी। पूरी फ्लाइट वो जद्दोजहद में उलझा रहा। अगर अम्मा बाबूजी ने जिद न की होती तो सिया को गांव नहीं लाता। वो लोग बस एक बार ही सिया से मिल पाए थे जब शादी के लिए यहाँ आए थे। काली शर्ट, ब्लू डेनिम, आंखों पर चश्मा, बालों का बिखरा हुआ जूड़ा, बिल्कुल कॉलेज वाली सिया जिसे देखते ही फिदा हो गया था। इन 5 सालों जरा नहीं बदली, बिल्कुल वैसे ही दिखती है। उसके इसी रूप से तो प्यार कर बैठा था, तो आज गांव ले जाते हुए कैसे उसे बदलने को कहे। देर रात दोनों गांव पहुंचे थे। कोई देख पाता इससे पहले अम्मा सिया को उतारकर आंगन में ले गई थी। उसने सोचा रात को सिया को बता देगा कि अम्मा बहुत सवेरे जगती है, तो वो भी कोशिश करके जल्दी जग जाए। मगर बाकी की बातों में वो ये बताना भूल गया। सुबह छम छम की आवाज़ से नींद खुली तो सोचा शायद अम्मा झाड़ू लगा रही होंगी। मूंदी आंखों से सिया को जगाने लगा, मगर सिया बिस्तर पर नहीं थी। अब छम छम की आवाज़ और नज़दीक आती मालूम पड़ रही थी। आंखें खोली तो सिया चाय का कप टेबल पर रख रही थी। उसके हमेशा जूड़े की कैद में रहने वाले बाल आज़ादी से उसके कंधों पर लटक रहे थे। गहरी लाल साड़ी और सुनहरी ब्लाउज में उसकी पीठ उगते हुए सूरज की भांति चमक रही थी। हाथों में चूड़ियाँ और माथे पर बड़ी सी लाल बिंदी, बिल्कुल वैसी ही जैसी अम्मा लगाती हैं। एक पल को तो यकीन न हुआ। आंखें मलते हुए दोबारा देखा और उसे पीछे से पकड़कर अपने पास खींचकर बाहों में भर लिया। ये सब अम्मा ने करने को कहा? नहीं, पहली बार ससुराल आई हूँ। प्रेयसी और पत्नी से ज़्यादा बहू और दुल्हन बनकर इन दिनों को जीना चाहती हूँ। दिल्ली में तो फिर से वही करना है। यहाँ मैं वो सब कुछ करना चाहती हूँ जिसके सपने मैंने कभी तो बुने थे, मगर वक्त के बक्से से निकालना भूल गई थी, समझे? उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहे। मुस्कुराता हुआ चाय का कप लिए वो आंगन में आ गया। अम्मा, भाभी सब उसे देखकर अब मुस्कुरा रहे थे और वो चाय पीने में मशगूल था, इस बात से बेखबर कि उसकी गर्दन और गालों पर सिया के सिंदूर के गहरे रंग उतर आए हैं। तो दोस्तों, जुड़े रहें ऐसी और कहानियों के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करते हुए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।